राम राम जी थान सारा ने सुनीता बेणीवाल की तरफों तो जठों वीडियो देखो सारा ने राम राम। तो मैं जुखाम में होए बाद में जी खांसी तंग करे नहीं कई दिन तई खांसी ने ठीक होने खातर एक रसोई के माँ गोली बनाई हूँ, आयुर्वेदिक गोली। तो मैं वीडियो बनाई वा तो मैं क्या थोड़ा सा पहला बता दूँ। तो अदरक लियो नहीं जीती गरम कर लियो, चाहिए तो खीरा हुआ तो खीरा पर सेक लियो, बिना बूंद लियो, ऊपरों छिलको सो बढ़ जाए उधर तक। और गैस पर बनाओ तो गैस पर जाली जुड़ी रख के बिया सेक लियो। और सेकने के बाद में बिना बिगो छिलको उतार लियो, छिलको उतार के बिना छोटा छोटा पीस काट के मिक्सी में पीस लियो। जितनी अदरक हो नहीं भी तो गुड़ बंदार लियो, चक्कू बंदार के और गैस पर रख दियो और कम आँच पर बने दोनों ने मेल्ट हो जब तक। फिर वह दोनों जो गुड़ पूरा पिंगल जाए फिर भी माँ छोटो एक चम्मच हल्दी वो था नापी आइडियो अजी थोड़ी बनाओगा तो और गोली बनाओगा तो, और आधी काली मिर्च चम्मच और आधो कालो नमक। फिर इन सारा चीज़ा ने पूरी तरह मेल्ट कर लेना है। एन पक जाए फिर बाटी के माँ पानी में गाल के और वगैर के देखा बाकी मैं वीडियो बनाई हूँ थोड़ी सी देख लियो। तो फिर आगे छोटी छोटी गोलियाँ बना लियो बेल बत्ती सी बना के, और फिर वह मिश्री पीस के सिट्टा मिश्री पीस लियो, अदरक पीसनो पहला सिट्टा मिश्री पीसड़ी भी पाउडर का माँ वह गोलियाँ सी मिला लियो, फिर बाहू निकाल लियो। तो बढ़िया गोली यानी कि मुँह भी कौन बड़ा टाबरा खातर तो छोटी छोटी बना लियो, मैं तो थोड़ी सी मोटी बनाई। तो 2 बारी गोली ले ले और मुँह में चूस वो करे जिया टॉफ़ी चूसे करे नहीं बिया। और दोपहर ने भी ले सके कई देर ताई कोई चीज़ खावे पिए ना तो गले में बहुत ज़्यादा राहत मिले, खांसी हूँ तो बहुत ही ज़्यादा राहत मिले। तो मैं बनाई थार सके तो थे देखो वीडियो मैं किया बनाई हूँ और थे बताओ थाने किया लगी, थाने उचित लगे, थारे मन में जच्चे भी आ चीज़ सही है तो थे भी बना लियो। गुड़ डाल लियो, इतनी अदरक है बूंदगी अदरक है चाहिए तो खीरा में सेक लीजिए, शकरकंदी बूंदा नहीं बिया और चाहिए गैस पर जाली रख के बूंद लियो, छिलको उतार के मैंने मिक्सी में पीस लियो। जितो गुड़ है बीती अदरक डाल लियो, मैं अब डाल लियो सारी गुड़ जीती अदरक डाल ले और इन्हें कम गैस पर कम कर देंगे, धीरे धीरे मेल्ट कर लें। जुकाम ठीक हो जाए, खांसी कई दिन तक बार बार मारे तो खांसी आवाज़ मुँह में टॉफ़ी सी बन जाएगी। तो सीधो प्लेन गुड़ है कुटेड़ो और अदरक जीतो ही जितनी अदरक हुए नहीं बूंदेड़ी छिलका उतार के मिक्सी में पीसेड़ी बीतो ही डालनी है। थोड़ी सी देर पकती होगी लगभग इन्हें 1 मिनट ही हुए सारो गुड़ पिंगल गए नहीं। अभी मैं छोटो 1 चम्मच हल्दी, मेरे का नाम हल्दी तो मैं आ गेर दी, और थोड़ो सो कम नमक आधी 1 चम्मच कालो नमक और आधी पौनो चम्मच काली मिर्च, क्योंकि नमक और मिर्च ज़्यादा है नहीं तो फिर खाई जाए कोई नहीं। हल्दी तो 1 चम्मच घेर लियो छोटी और वह आधी चम्मच घेर लियो। अब आने सारी चीज़ें ना 5 चीज़ है, गुड़ सेकेड़ी अदरक बूंदेड़ी पीसेड़ी और वह तो समान मात्रा में, और 1 चम्मच हल्दी और आधो चम्मच काली मिर्च और आधो चम्मच कालो नमक। अब इन्हें कई देर तक पकाना है जब तक पूरो पकना आ जाए।
बेनीवाल जी ने हो गया जुकाम, खांसी आवे है, जुकाम तो ठीक हो गयो। जुकाम ठीक हो जाए बाद में अपन खांसी कई दिन तक तंग करे तो टॉफी सी बन जाएगी, गोलियां सी। अब बन गई तो अब इन टेस्ट करने खातर है नहीं पानी के माँ घेर के देख लो। तो अब है पानी में अगर खुरे ना नहीं बस अब तैयार होगी। हाँ एक तरह की टॉफ़ी को अब बंद कर दी। पानी में खुरे को अभी ना ठंडो करना। अभी ठंडी कर रही है। अब गोलियां सी बना ली मैं सारी तोड़ तोड़ के। और नहीं मिश्री पीसेड़ी है, सिट्टा मिश्री वे नहीं बा पीस ली। अभी माँ और मैं बेनीवाल जी ने एक गोली खुआ के भी देखी, का बढ़िया बनी है। तो ये बना लियो। अदरक खरगुड़ थोड़ी सी काली मिर्च हल्दी मैं जिया बनाई हूँ भैया, तो खांसी को नहीं आवे, मुँह में रखे नहीं चूस वो करे गोली उधर सी उठ जाए नहीं। जुकाम हुआ जगह ने तो वही है परेशानी, लेकिन कन्या रे बनी बने भी फिर होने लग जाए। ए गोलियां बन गई छोटी मोटी जो जी करे भी साइज काट लीजिए। टाबरा पानी हुआ नहीं तो छोटी काट लियो। मैं काट ली, ठीक है जी, राम राम। एक गोली बन के तैयार होगी। अब मिश्री गनी ऊपर पर लगा दी, मिश्री वहाँ फिर निकाल दी, बना लियो। और जुकाम ने खांसी ने बहुत ही अच्छी हुआ है। छोटी बना लियो कि मैं मोटी बना दी मोड़ो हो जाते और ठंडी भी भाई।